क्या आप जानते हैं कि हाथी अपने परिवार के सदस्यों को सालों तक याद रख सकते हैं? वे ना सिर्फ अपने रिश्तेदारों को याद रखते हैं, बल्कि पुरानी यात्राओं के रास्ते और पानी के स्रोत भी याद रखते हैं, जो उनके जीवन के लिए बहुत जरूरी होते हैं। जब जंगल में खतरा होता है, तो हाथी उसे भी लंबे समय तक याद रखते हैं और अपने समूह को सतर्क करते हैं। इसलिए हाथी को जंगल का सबसे बुद्धिमान और समझदार जानवर माना जाता है। उनकी यह खासियत उनके जीवन को सुरक्षित और सफल बनाती है। अगर आपको ये रोचक जानकारी पसंद आई हो, तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और जानवरों की और भी मजेदार बातें जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें।